हेलो एवरीवन, आई एम कैरेक्टर डॉक्टर बजरंग और ही इज माय पेशेंट। और बाबा जी पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है। सर आपको बताएंगे। आपका नाम क्या है? ओम प्रकाश जी, आप बताइए क्या प्रॉब्लम है आपको? प्रॉब्लम ये है गले से नीचे और पैरों से ऊपर बदन में दर्द है। कब से प्रॉब्लम हो रहा है लगभग आपको? ये कम से कम शायद 6-7 महीने हो गए। 6-7 महीने से परेशान है। दवाई वगैरह क्या ट्रीटमेंट लिया? मेडिसिन कभी कभी लेते थे, गोली लेते थे, उससे आराम तो आ जाता था, फिर ऐसे हो जाता है। तो पेन किलर लेते हैं और खाते हैं तब तक ऐसा ही, फिर ऐसे कैसे हो जाता है ना। चलिए अब देखते हैं इनको पालपेट करके क्या प्रॉब्लम है। आपने बताया तो नहीं अभी क्या प्रॉब्लम है? मैं चेक कर लेता हूँ, सीधा लेते हैं एक बार पैर का देख सकते हैं आप लोग। ये अप्रोक्सीमेटली 1 इंच के आसपास है। अब इधर की ओर लेटेंगे बाबू जी। अभी हम इनको जैसे कि चेक कर रहे हैं, स्पाइन प्रोसेस और पाल्पेटेशन ट्रांसफर प्रोसेस जैसे ही पाल्पेट कर रहे हैं। दिस इज पेन हेयर। यहाँ पे दर्द है, इधर तो नहीं है? देखो नहीं जी, यही दर्द है जैसे मैं चेक कर रहा हूँ। देखो ये क्या है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हुआ है। C4 C5 थोड़ा सा बाहर आए हैं, राइट साइड टर्न लिया, ये पेन है। अब इनको थोड़ा सा मोबिलाइज। अभी देखते हैं इनका पेन को कैसे भगाते हैं। सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, एकदम रिलैक्स। लू छोड़ो, पूरी बॉडी की एकदम लू छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, लूज लूज लूज। बस सांस लेंगे, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, डिकम्प्रेस। अब देखना कहाँ है। सीताराम सीताराम। अब तो नहीं है? अब नहीं है बाबूजी। घुमा के देखो, अब नहीं है दर्द। घुमाओ, अब है? अच्छा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। ठीक है ना महाराज जी? बिल्कुल ठीक हो जाओगे बाबा जी, टेंशन मत लो, आप परेशान ना रहें, सब अच्छा होगा मालिक की दुआ से। हाथ में भी आता है ना? हाँ जी। जैसे कि मैं चेक कर रहा हूँ इनको C6 में, C7 सर्वाइकल, T1 में भी प्रॉब्लम है। उसके बाद थोड़ा सा ये भी पेन आता है इनको। वेरी बॉडी स्टीफ है इनका। और जैसे उसके बाद में जैसे स्पाइन प्रोसेस, पाल्पिटेशन एंड ट्रांसफर प्रोसेस, और ये भी पेन होता है इनको। होता है ना? ये भी दर्द है ना? पैरों में आता है दर्द आपको? पैरों में दर्द होता है? पैरों में नहीं होता जी। पैरों में नहीं, बस ये है दर्द एक तो। और एक फिर ये भी होता है। वेरी स्टीप बॉडी। सांस लेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे बाहर। एक सांस लेंगे, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, breathe in, breathe out. Yes, relax. C7 T1 adjustment, then barrier एक breathe in, breathe out. Yes, breathe in, लू छोड़ेंगे, बस relax. सीधा लेट। then one side, मेरी भी घूमेंगे। एक करवट लीजिएगा, यहाँ से पकड़ो, बस यहाँ से पकड़ो, गर्दन नीचे रखेंगे, बिल्कुल एकदम रिलैक्स बॉडी। एक सांस लेंगे, छोड़ो बाहर, एकदम रिलैक्स। बस अदर साइड। सीताराम सीताराम। आदेश। थोड़ा सा आगे आओ, यहाँ से पकड़ेंगे, सीताराम सीताराम। एक सांस लेंगे, पूरा इसको बॉडी लूज छोड़ेंगे, एकदम रिलैक्स। बस सीताराम सीधा लेट जाओ, सीताराम सीताराम। बस सीधा लेट जाओ। सांस लेंगे, पूरी बॉडी एकदम रिलैक्स छोड़ेंगे। सीताराम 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 सीताराम। सांस लेंगे, राधे छोड़ेंगे बाहर। सीताराम सीताराम बस। सीताराम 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 सीताराम। राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम मेरे राम। सीताराम सीताराम। साइड से बैठ जाएंगे, एक करवट लीजिएगा, ऐसे बैठना होता है, बैठो। कानों से अच्छा सुनाई देता है? हाँ जी, बहुत सुंदर। लो खोल देते हैं फिर भी। बहुत सुंदर। सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम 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 लूज छोड़ेंगे इसको बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़ो बाबूजी। सीताराम खड़े जाओ, सीताराम रुको रुको रुको, पैर चेक करना एक बार, पहले जैसे पहले थे। सीताराम सीताराम देखो बाबा जी आपने नहीं, बैठ के देखो, बैठ के जैसे पहले देखे थे आपने। अच्छा आप भी देखेंगे जी हाथ बाबू जी तो पूरे हो गए, बिल्कुल ढीला छोड़ो। अब बताओ कैसा है? ठीक है। पहले ठीक थे, अब ठीक है? नहीं पहले ठीक नहीं थे। अब कैसा लग रहा है बाबा जी? बिल्कुल ठीक है। खड़े जाओ, सब अच्छा है, खड़े जाओ बस। अब चल के देखो, एकदम बिल्कुल लाइट फील हो रहा है आपको। गर्दन घुमा के देखो, अब कैसा लग रहा है बाबा जी? पहले से कैसा है? बहुत सुंदर, अच्छा लगा? बहुत सुंदर। अच्छा लगा ना आपको? सब बढ़िया होएगा, कोई दिक्कत नहीं, आप घबराएंगे नहीं, ठीक है? अब अच्छा लगा? बहुत सुंदर लगा। अब चल के देखो, फिर बताओ मेरे को कैसा लग रहा है। आप वीडियो में बताएंगे कैसा लग रहा है अब आपको। बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा लगा? बहुत अच्छा। बस थोड़ा सा टाइम देंगे बाबूजी आप मेरे को, और बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ठीक है?